क्या आप भी सर्दी खांसी को ठीक करना चाहते हैं? तो अपनाइए इन घरेलू उपचारों को, जिससे आप घर बैठे ही अपनी सर्दी और खांसी को अच्छे से ठीक कर सकते हैं। आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, बस आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। यदि आपको बहुत ज़्यादा खांसी रहती है या आपके छाती में बलगम जमा रहता है, तो ये वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो में हम आपकी खांसी और छाती में जमे हुए बलगम को निकालने के कुछ ऐसे नुस्खों के बारे में बताएंगे, जिससे आप अपनी छाती और खांसी में राहत पा सकते हैं, जिससे आप अपने गले में बलगम या आपको कफ की प्रॉब्लम रहती है तो आप उससे छुटकारा पा सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल हेल्दी टिप्स में। सबसे पहले आप अगर हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। हम ऐसे ही और वीडियोस आपके लिए लाते रहेंगे। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। नंबर 1, अदरक की चाय। अदरक की चाय न केवल अच्छा स्वाद लेती है, बल्कि आप सर्दी और खांसी के इलाज में भी मदद करती है। चाय जलने या सूखने वाली नाक को सुखाने में मदद करती है। इस प्रकार हमारे नाक के ज़रिए हमारे कफ को भी बाहर निकालती है। अदरक को विभिन्न तरह के स्वास्थ्य लाभों में इस्तेमाल किया जाता है। ये आम सर्दी को शांत करने में काफ़ी राहत पहुंचाता है। नंबर 2, नींबू, दालचीनी और शहद का मिश्रण। आम सर्दी और खांसी के लिए एक और प्रभावी घरेलू उपाय है नींबू, दालचीनी और शहद का मिश्रण। ये सिरप प्रभावी रूप से सर्दी और खांसी को ठीक करता है। इसे बनाने का तरीका, आप एक कटोरी में आधा चम्मच शहद में कुछ बूंद नींबू और एक चुटकी दालचीनी मिलाएं। इसे सर्दी या खांसी में दिन में 2 बार सिरप लें। इससे आपके अंदर का बलगम या कफ बाहर आएगा और आपको खांसी में भी काफ़ी राहत मिलेगी। नंबर 3, गुनगुना पानी। गुनगुना गर्म पानी बार बार पिएं, क्योंकि ये सामान्य खांसी और सर्दी और गले में खराश से लड़ने में मदद करता है। गर्म पानी गले में सूजन को कम करता है और शरीर से तरल पदार्थ यानी कि जितना भी ऑयली फूड है उसको कम करने में आपकी मदद करता है, और ये बैक्टीरिया या वायरल के संक्रमण से बचाने में हमारी मदद करता है। इसलिए आप हमेशा गुनगुना पानी ही पीजिए। नंबर 4, हल्दी वाला दूध। लगभग सभी भारतीय रसोई में पाए जाने वाला एक अविश्वसनीय तत्व है। हल्दी में एक मजबूत एंटीऑक्सीडेंट होता है, जो सामान्य स्वास्थ्य समस्याओं का इलाज करने में हमारी मदद करता है। गर्म दूध में हल्दी मिलाए जाने से सर्दी और खांसी से लड़ने में काफ़ी प्रभावित साबित होता है। सोने से पहले यदि आप 1 गिलास गर्म दूध में हल्दी मिलाकर पिएंगे तो आपकी खांसी में काफ़ी राहत मिलेगी और इससे आपका कफ भी बाहर निकलेगा, जिससे आप सुबह उठकर ब्रश के दौरान बाहर निकाल सकते हैं। हल्दी दूध पीने से सर्दी और खांसी से तेज़ी से छुटकारा पाने में आप काफ़ी मदद पा सकते हैं। नंबर 5, यदि आपको खांसी के कारण आपके गले में खराश रहती है तो आप नमक पानी से गरारे भी कर सकते हैं। ये सर्दियों में पुरानी चिकित्सा है जो बहुत ही प्रभावी है। सर्दी खांसी में ज़्यादातर नमक के पानी के गरारे करने से खांसी में ज़्यादा राहत पाते हैं, और यदि आप नमक के पानी में ज़रा सी हल्दी मिलाकर भी इसके गरारे करेंगे तो आपका गला एकदम से खुल जाएगा और खांसी में काफ़ी आराम पड़ेगा। नंबर 6, शहद और ब्रांडी। ब्रांडी को आपकी छाती को गर्म रखने के लिए जाना जाता है, क्योंकि ये शरीर के तापमान को बढ़ाता है, और ब्रांडी में यदि आप शहद मिलाकर पिएंगे तो आपकी खांसी से लड़ने में
काफ़ी मदद मिलेगी। बस आपको 1 चम्मच ब्रांडी में कुछ बूंद शहद की मिलाकर पीने से खांसी और आम जुकाम भी ठीक हो जाता है। इसे पीने से आपके कफ में भी काफ़ी राहत मिलेगी। कफ एकदम मेल्ट होना स्टार्ट हो जाएगा। आप इसका भी इस्तेमाल खांसी जुकाम और कफ में कर सकते हैं। नंबर 7, मसालेदार चाय। अपनी चाय को पीते समय उसमें तुलसी, अदरक और काली मिर्च को जोड़ें। ये मसालेदार चाय आपके स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छी मानी जाती है। ये 3 तत्व एक सामान्य खांसी या सर्दी से लड़ने में काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। नंबर 8, शहद, नींबू का रस और गर्म पानी। सामान्य सर्दी और खांसी को बराबर रखने के लिए आप एक गुनगुने पानी में शहद जोड़कर इसका अच्छे से इस्तेमाल कर सकते हैं। ये आपकी खांसी में काफ़ी राहत पाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है और साथ ही साथ ये आपके पेट में गर्मी भी पैदा करता है, जिसके कारण आप वेट लूज़ भी कर सकते हैं। तो आप इसे भी ज़रूर ट्राई कीजिए। ये आपको वेट लूज़ में भी काफ़ी मदद करेगा और आपके गले को भी झट से खोल देगा। नंबर 9, आंवला। एक मजबूत अमीनो मॉड्यूलेटर होने के नाते आंवला में कई बीमारियों से लड़ता है। नियमित रूप से एक आंवला हमें ज़रूर खाना चाहिए। ये हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत लाभकारी होता है। आंवला खाने से आपको कभी भी खांसी जुकाम जैसी बीमारियां छू नहीं सकती। आंवला में कुछ ऐसे इंग्रेडिएंट्स होते हैं जिसके कारण आपके शरीर एकदम स्वस्थ रहता है और शरीर के जितने भी बैक्टीरिया और वायरस है उससे लड़ने में आंवला बहुत ज़्यादा अच्छा माना जाता है। नंबर 10, अदरक तुलसी का मिश्रण। अदरक का रस निकालें और इसमें तुलसी के पत्ते मिलाएं और इसमें शहद भी जोड़ सकते हैं। यदि आपको बहुत ज़्यादा खांसी है तो आप इसका इस्तेमाल ज़रूर करें। इस नुस्खे से आपकी खांसी में काफ़ी राहत मिलेगी और आप एकदम अच्छा फील करने लगेंगे। खांसी में तुलसी का प्रयोग सबसे ज़्यादा किया जाता है और यदि आप इसमें अदरक भी मिलाएंगे इससे आपकी खांसी तुरंत दूर हो जाएगी और आपको बहुत रिलैक्स महसूस होगा। ये हमारे कफ में भी काम किया जाता है। नंबर 11, सर्दी खांसी को दूर करने का उपाय। अलसी भी सर्दी खांसी के लिए बहुत ज़्यादा लाभकारी होती है। आप एक पतीले में अलसी को अच्छे से उबालें। जब तक वह गाढ़ा ना हो जाए। उसके अंदर आप नींबू का रस और शहद की कुछ बूंदें मिलाएं और उसे ठंडा कर लें। ये खांसी से राहत पाने के लिए सबसे प्रभावी नुस्खा है। नंबर 12, लहसुन। कुछ लहसुन लौंग में घिसें और गर्म होने पर उसका सेवन करें। इससे भी आपको काफ़ी राहत मिलता है। खांसी हो या कफ हो, ये एकदम से ख़त्म करने में काफ़ी लाभकारी साबित होता है। तो दोस्तों, ये थी हमारे सर्दी खांसी और कफ को टालने के कुछ सरल उपाय। मुझे पता है आपको ये वीडियो बहुत अच्छा और बहुत ही लाभकारी लगा होगा। तो हमारी वीडियो के साथ बने रहिए और हमारे चैनल के साथ ऐसे ही जुड़े रहिए। हम ऐसे ही और वीडियोस आपके लिए लाते रहेंगे। यदि आपको और कोई समस्या है, उसका हल जानना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके लिख भी सकते हैं। तो आप अपने घर पे सेफ रहिए, सुरक्षित रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।